Hello everyone, welcome to my channel Homeopathy with Dr. Ekta. In today's video we are going to discuss the basic of homeopathy. Hum log dekhenge ki how was homeopathy introduced and what is the principle of homeopathy, matlab kis basis par homeopathy work karta hai aur uski medicines kaise prove ki gayi. So let's start. Okay, introduction to homeopathy. It says homeopathy was introduced by the famous German doctor Samuel Hahnemann. It is the medical science that treats the ailments by medicines which have been tested on healthy persons and then validated. Now the question arises, why on healthy persons? This makes the homeopathic system foolproof and safe because it is proved on healthy human beings. क्योंकि उसकी medicines हैनिमैन, डॉक्टर सैमुअल हैनिमैन ने इंट्रोड्यूस किया था होम्योपैथी को और उसकी जितनी भी मेडिसिन है सब हेल्दी ह्यूमन बॉडीज पर प्रूफ की गई है, इसलिए उसका प्रूफ एकदम करेक्ट है, इसलिए वो सेफ भी है क्योंकि हेल्दी ह्यूमन बॉडी में उसने जो सिम्टम्स प्रोड्यूस किए हैं वही सिम्टम्स वो ठीक कर सकती है, ऐसा उसने प्रूफ किया है डॉक्टर सैमुअल हैनिमैन ने. The next is basis of overall disease. Dr. Hahnemann emphasized the futility of omnibus experiments or researches which tried to provide cures on the basis of the overall disease rather than focusing on individual symptom. This is because human reacts differently from animals and also differently from each other. This phenomenon applies to both medicines and diseases. डॉक्टर हनुमान ने अब क्या एम्फसाइज किया, जो एक्सपेरिमेंट्स एंड रिसर्चेस जो भी उन्होंने की, उन्होंने वो क्योर करने की कोशिश की कि जो ओवरऑल डिजीज है उसको, एक इंडिविजुअल सिम्टम को नहीं. उन्होंने ये देखा कि हर एक इंडिविजुअल पे उस मेडिसिन का क्या असर आया, वो पूरा ओवरऑल उनका माइंड स्टेट देखा, उनका ओवरऑल वेलबींग देखा कि ये मेडिसिन लेने से या ये ड्रग लेने से इस इंडिविजुअल पर क्या क्या चेंजेस आए, उसका स्लीप पैटर्न, उसका थर्स्ट, उसकी ड्रीम्स, उसके और जो चेंजेस आते हैं हमारे में मेंटली, वो कैसे चेंज फील कर रहे हैं अपने आप में, वो सारी चीजें देख के उन्होंने उसको रिकॉर्ड की और वो बन गए सिम्टम्स उस मेडिसिन की. तो जब पेशेंट बीमार होता है और उसमें जब वो सेम सिम्टम्स देखने मिलते हैं फ्रॉम माइंड टू बॉडी टू एवरीथिंग, तो वो मेडिसिन प्रिस्क्राइब की जाती है. इसलिए ओवरऑल सिम्टम्स को नहीं, एक इंडिविजुअल सिम्टम्स को नहीं देखते हैं, ओवरऑल इंडिविजुअल को देखते हैं. इससे हर इंसान की दवाई हर चीज में अलग होती है. लाइक एग्जांपल्स, मॉर्फिया मेक्स डॉग वॉमिट एंड रेंडर्स देम ड्रॉपसी, वेयर एज इट एक्साइट्स कैट्स. एकोनाइट किल्स शीप बट डज नॉट अफेक्ट हॉर्सेस एंड गोट्स. एंटीमनी प्रूव्स लीथल टू ह्यूमन बीइंग्स एंड मोस्ट एनिमल्स एक्सेप्ट टू हॉक्स एंड एलिफेंट्स. The same logic can be extended to human beings. Therefore, each patient has to be treated individually on the basis of his or her symptoms. Now, similia similibus curator. ये क्या है? The basis of homeopathy is a basic natural principle. In Latin, this principle is stated as similia similibus curator. It means let lights be treated by lights, which is first propounded by Hippocrates. This is to say that to cure any disease, a drug must be found which is capable of producing similar symptoms when tested on healthy humans. Or, in other words, a drug can only cure that which it can produce. This is given in Hindu text as Vishaya Vishmaushadam. Everyone knows that iron cuts iron and heat symptoms be cured by heat treatment. इसमें वही चीज बताई गई है कि फर्स्ट हिप्पोक्रेट्स था जिसने ये प्रिंसिपल निकाला था, लेट लाइट्स बी क्योर्ड बाय लाइट्स. इसका मतलब कि जो मेडिसिन जो सिम्टम को ला सकती है वो उसी को ही ठीक कर सकती है. जो मेडिसिन जिस सिम्टम को प्रोड्यूस करेगी जिस इंटेंसिटी में, वो इसी इंटेंसिटी में उस एलिमेंट्स को क्योर करेगी, हेल्दी ह्यूमन बींग्स बनाएगी उनको वापस. So this is what similia similibus curator is. Similar medicine produces same symptom which can be cured and then again the health is restored. Now what is drug proving?
According to science, we cannot create anything. We can simply change the form. The things which exist today are because something was already there. A drug in its brewing can evoke in each case only what was already there, latent in its brewer. मतलब साइंस कुछ भी क्रिएट नहीं कर सकती है. साइंस के अकॉर्डिंग हम कुछ भी क्रिएट नहीं कर सकते, सब कुछ कहीं ना कहीं होता है. अब आज जो चीजें हैं वो कहीं ना कहीं उसका कुछ रूट्स कहीं पहले थे जिसमें से आज वो डेवलपमेंट होके कुछ चीज बनी है. तो वैसे ही एक ड्रग में कुछ चीजें हैं जो ऑलरेडी उसमें थी. अब एक फ्लावर अगर हम सपोज लेते हैं, फ्लावर जैसे रोज है, अगर हमने रोज फ्लावर लिया उसमें ऑलरेडी कुछ पावर्स है जो हमें पता नहीं है. बट अगर मैं वो रोज फ्लावर फॉर्म में लेती, कंज्यूम करती हूँ, तो मेरे में जो सिम्टम्स आएंगे वो उसके प्रूविंग बनेंगे, वो उसके सिम्टम्स बनेंगे. जब बीमारी में वो चीज होगी तो मैं उसको रोज फ्लावर दूंगी. उसको ऑब्वियसली कुछ तरीके से बना के एक रूट फॉर्म में तो नहीं. इट फॉलोज फ्रॉम दिस प्रिंसिपल दैट द सिम्टम्स दैट आर क्रिएटेड इन अ हेल्दी ह्यूमन बॉडी बाय टेकिंग अ होम्योपैथिक मेडिसिन विल बी क्योर्ड बाय द सेम मेडिसिन इफ दे आर प्रेजेंट ड्यूरिंग द एलिमेंट. दिस इज ड्रग प्रूविंग. कि आज मैं हेल्दी हूँ, आज मैं एक सब्सटेंस कंटिन्यूसली ले रही हूँ छोटे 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 फॉर्म्स में, छोटे छोटे डोजेस में, तो जब मैं बीमार पड़ूंगी और जब मैं उसी को ही लूंगी ना वापस, अगर वही सेम सिम्टम आ रहे हैं तो मेरा क्योर हो जाएगा. दिस इज वॉट इज द साइंस, बिकॉज वी आर नॉट क्रिएटिंग न्यू एनीथिंग. मैंने ऑलरेडी मेरी बॉडी में कुछ चेंजेस है और ऑलरेडी एक चीज में वो चेंजेस है, एक फ्लावर में या एक किसी भी चीज में वो सिम्टम्स है, तो मैं उसको कंज्यूम कर सकती हूँ ठीक होने के लिए. Thus, in homeopathy, an ailment is treated according to its symptoms of a medicine. These are tested on healthy persons. This is known as drug proving. Most of the substances that are used on the table as seasonings in food will, in the course of a generation or two, be very useful medicines because parents poison themselves with these substances. Example, tea, coffee, pepper, and tobacco. And these poisonous effects in the parents cause in the children a predisposition to diseases which are similar to the diseases produced by the substances. It is given by Kent. अब ये हो गया हमारा बेस फैमिली हिस्ट्री के लिए. जब हमारे पेरेंट्स या हमारे ग्रैंड पेरेंट्स कोई चीज रेगुलरली उसको खाते थे, जैसे टी हो गई, कॉफी हो गई, पेपर हो गया, टोबैको हो गया, कुछ भी ऐसी चीजें जो उन्होंने बहुत लगातार लगातार उसको खाई है बहुत समय तक, ऑब्वियसली उनकी बॉडी में वो चीज के सिम्टम्स आएंगे, ऑब्वियसली उनकी बॉडी में वो चीज सेट हो गई है उनके ब्लड में, उनकी जीन्स में. तो जब जनरेशन आती है आगे तो उसी का ही कहीं ना कहीं ट्रेड वो बच्चों में भी कैरी होता है, वो जीन्स के फॉर्म में बच्चों में आता है वो ट्रेड. तो अगर उस बच्चे में कुछ प्रॉब्लम ऐसी आ रही है तो हम फैमिली हिस्ट्री के थ्रू या हम उनके फैमिली में क्या क्या चीजें रेगुलर चलती है उसके थ्रू हम जान सकते हैं कि हाँ ये चीज लगातार लेने से उनके पेरेंट्स का इसमें वो प्रोड्यूस हुआ है. ठीक है, जैसे कॉफी है, आज की जनरेशन अब बहुत कॉफी पीते हैं. And they, now their body will get used to drinking coffee. Their body will get immune to drinking coffee. So that will not cause any symptoms to them. But उनकी आगे की जो generations आएंगी, उनके babies, उनके grandchildren, तो कुछ ना कुछ traits ये coffee drinking के उनमें जरूर जाएंगे. उनके कुछ symptoms जो coffee से उनको जो problems होती थी उनमें तो set हो गया, but बच्चों में कहीं ना कहीं जरूर जाएंगे. आगे उस जनरेशन के लिए वो कॉफी एक अच्छी मेडिसिन हो सकती है उनके कुछ सिम्टम्स के लिए, उस फैमिली के लिए जिसमें कॉफी कंज्यूम ज्यादा किया है. ठीक है, तो ये फैमिली हिस्ट्री के थ्रू हम पता चलता है हमें. डॉक्टर एम एल टाइलर डिस्क्राइब्स द एक्शन रिएक्शन एज फॉलोज. एवरी एजेंट दैट एक्ट्स ऑन वाइटालिटी, दैट इज एवरी मेडिसिन. वाइटालिटी इज योर फोर्स, इज योर इनर सेल्फ. So every agent that acts on vitality more or less deranges the vital force and causes for a longer or shorter period certain alterations in the health of the individual. This is termed primary action. तो कुछ medicines हमारी body में हमारी force पे act करती है और कुछ हल्का फुल्का उसमें वो changes लाते हैं, चाहे वो shorter period के लिए हो चाहे वो longer period के लिए हो. So, ये जो alterations हमारे में आती है, that is a primary action.
to this primary action our vital force endeavors to apply energetic opposition, and this is automatic life preserving reaction, and it goes by the name of secondary reaction or counter action. तो ये जो मेडिसिन लेने से हमारे बॉडी में कुछ कुछ जो चेंजेस आते हैं, बी इट फॉर लॉन्गर पीरियड और शॉर्टर पीरियड, तो हमारा वाइटल फोर्स उसको काउंटर एक्ट करता है उसकी एनर्जी से, ऑटोमेटिकली दैट इज काउंटर एक्टेड. सो दिस इज कॉल्ड एज सेकेंडरी रिएक्शन और काउंटर एक्शन. ड्यूरिंग द प्राइमरी एक्शन ऑफ द आर्टिफिशियल मॉर्बिफिक एजेंट्स और द मेडिसिन ऑन आर हेल्दी बॉडीज, द वाइटल फोर्स सीम्स टू बिहेव इन अ पैसिव or receptive manner as if compelled to receive impressions from without, acting on it and perverting its health. Then it appears to rally and to develop an exactly opposite condition. If such be possible, the counter effect proportionate to its own energy and to intensity of the primary action. During primary action kya hoga, jo medicines hai wo hamare healthy bodies pe act karenge, hamara vital force वो फोर्स करा जाएगा कुछ एक सर्टेन पैटर्न में बिहेव करने के लिए, चाहे वो पैसिवली बिहेव करेगा चाहे वो रिसेप्टिवली बिहेव करेगा, बट इज गोइंग टू बिहेव. अपनी हेल्थ को बचाते हुए इज गोइंग टू बिहेव. सो उसको इसलिए उसका ऑपोजिट रिएक्शन सामने आ जाए. और वेयर देयर इज नो कंडीशन एग्जैक्टली द ऑपोजिट ऑफ द प्राइमरी एक्शन, the vital force appears to indifferentiate itself and putting forth its superior strength, it extinguishes the morbid changes, thereby restoring normal health. This is the after effect or curative effect. तो अब जब उसमें opposition उसको अगर कुछ नहीं मिला है कुछ condition का, तो वो indifferentiate हो जाता है. फिर वो अपना एकदम extra strength लगा के उस symptoms को वहां से निकाल देंगे और एक normal health को restore करेगा हमारा vital force. So that is the curative effect. So thus we can conclude that homeopathy is based on basic natural principles which are proven. Medicines can create ailments and they can resolve them. In order to find out full symptoms of a medicine, it is tested on healthy persons. For treating an ailment, we have to administer a medicine which has symptoms that are present in the ailment. हमको वो मेडिसिन ही प्रिस्क्राइब करनी है जिसमें वो ऑलरेडी सिम्टम्स प्रेजेंट है. सो दिस इज व्हाट हाउ होम्योपैथी इज बीन प्रोड्यूस्ड एंड हाउ इट इज फंक्शनिंग. सो थैंक यू ऑल फॉर वॉचिंग द वीडियो, एंड इफ यू लाइक इट डू प्रेस द लाइक बटन एंड डू सब्सक्राइब टू माई चैनल फॉर मोर लर्निंग इन होम्योपैथी विद डॉक्टर एकता.